आजकल मौसम में इतना ज्यादा बदलाव आ रहा है, कड़कती हुई धूप निकल आ जाती है तो कभी जोरों की बारिश हो पड़ती है। एक तरफ बदलती हुई मौसम, दूसरी तरफ मेरी खांसी बहुत ज्यादा हो गई है। इस मौसम को तो ठीक नहीं कर सकती, अपनी खांसी ही ठीक कर लेती हूँ, वो भी घरेलू नुस्खा यूज करके। पहले तो बहुत सारे यूट्यूब वीडियो देखी इसके लिए, मैंने एक आंटी बताई हनी घोल की मिक्स करके ले सकते हैं। वैसे ही हबी से एक छोटू सा डाबर हनी मंगा ली, भी एक रेसिपी ट्राई करूंगी, उसमें भी यूज आ जाएगी। खांसी आकर ऐसा डेरा जमा लिया अपना कि जाने का नाम ही नहीं। पापा गणेश पूजा का एक डब्बा मिठाई भी लेकर आया और आज तीज का प्रसाद भी आया है। शाम को देखी फिर से बारिश हो पड़ी, थोड़ी स्क्रिप्टिंग करते करते हाथ में टैटू बना ली। इन फ्यूचर लेने का इसी टाइप से सोची तो बना ही। मैं जो हनी मंगा रखी थी उसमें घोल की मिलाकर ली एक चम्मच। टेस्ट मीठा भी था, तीखा भी। अब देखती हूँ राहत मिलती है या नहीं। आपको भी दूसरा नुस्खा पता है तो बताइएगा जरूर।